ये देखिए कितना खूबसूरत प्यारा परिंदा है जंगली। इसको भला क्या कहते हैं, ये कौन सा बर्ड है? माशाल्लाह, काले तितर की तरह खूबसूरत, ब्यूटीफुल एंड लवली बर्ड। इसकी आँखें देखें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें।